अज़ीज़ तालिबात अस्सलाम वालेकुम। आज हम इस वीडियो में वली दक्नी की दूसरी गज़ल पढ़ने जा रहे हैं। तो गज़ल इस तरह है। मुफलिसी सब बहार खोती है, मर्द का एतबार खोती है, क्यों कर हासिल हो मुझको जमीयत, जुल्फ़ तेरी करार खोती है। हर सहर शौक की निगाह की शराब, मुझ आँखा का खुमार खोती है, क्यों कर मिलना सनम का तरक करूं, दिल भरी इख्तियार खोती है। ए वली अब उस परीरों की मुझ सीने का गुबार खोती है। बहुत ही आसान गज़ल, छोटी बहर में लिखी हुई है गज़ल। और गज़ल का मतलब सबसे मशहूर शेर वली दक्नी का, तकरीबन हर किसी ज़ुबान पे ये शेर आता है। तो आप भी इस शेर को याद करिए, इस शेर को न भूलिए। ख़ासकर इस शेर को, मुफलिसी सब बहार खोती है, मर्द का एतबार खोती है, क्योंकि ये इस गज़ल का मतला है और मतला नहायत ही खूबसूरत, बहुत ही आसान इसके माने हैं। फ़िलहाल मैं तशरीह की तरफ ले आता हूँ। वली दक्नी इस शेर में एक हकीकत बयान करते हैं कि गरीबी और मुफलिसी ज़िंदगी की तमाम खुशियाँ ख़त्म कर देती है। एक मुफलिस और गरीब इंसान पर कोई एतबार नहीं करता, यानी समाज में उसकी इज्जत और कदर नहीं होती। दूसरा, क्योंकि हासिल हो मुझको जमीयत, जुल्फ़ तेरी करार खोती है। ये क्यों कर जो है इसको मुकफ़्फ़फ़ किया हुआ है वज़न लाने के लिए, कर जो है उसके बजाय के लाया है। अब अगर आप क्यों कर पढ़ेंगे तो आपको पढ़ने में आसानी लगेगी। क्यों कर हासिल हो मुझको जमीयत, जमीयत हो गया सुकून, एत्मीनान, चैन। क्यों कर हासिल हो मुझको जमीयत, जुल्फ़ तेरी करार खोती है। इस शेर में वली अपने महबूब से कहते हैं, वली इस शहर में महबूब से मुखातिब होकर कहते हैं कि मुझे सुकून और आराम कैसे हासिल होगा, तुम्हारे जुल्फ़ ने तो मुझे बेचैन और बेकरार किया है। यानी में तुम्हारे इश्क में मैं बेचैन और बेकरार हुआ हूँ। तीसरा शेर इस तरह, हर सहर शौक की निगाह की शराब, मुझ आँखा का खुमार खोती है। सहर हो गई सुबह, शौक चंचल, निगाह हो गई आँख, खुमार हो गया नशा। तो इस शेर का माने, वली फरमाते हैं कि मैं हर सुबह महबूब की आंखें जिनमें शराब जैसा नशा होता है, वली फरमाते हैं कि मैं हर सुबह महबूब की आंखें जिनमें शराब जैसा नशा है देख कर खो जाता हूँ। यानी महबूब की आंखों को देखकर मेरा खुमार ख़त्म हो जाता है। अगला शेर, क्यों कर मिलना सनम का तरक करूँ, दिल भरी इख्तियार खोती है। तरक हो गया छोड़ना, ख़त्म करना, दिल भरी दोस्ती, इश्क, मोहब्बत। इस शेर में फरमाते हैं, वली इस शेर में कहते हैं कि मैं अपने महबूब से मिलना क्यों छोड़ दूँ। मुझे अपने महबूब से इतनी मोहब्बत है कि मैं उनसे दूर नहीं रह सकता। यानी कि मैं दूरी बर्दाश्त नहीं कर सकता, जुदाई बर्दाश्त नहीं कर सकता। आखिरी शेर, ए वली अब उस परी रो की मुझ सीने का गुबार खोती है। परी रो हो गया परी जैसा खूबसूरत, परी जैसा चेहरा। सिंपल में महबूब को यहाँ पे परी से तशबीह दी है, परी की खूबसूरत चेहरे से तशबीह दी गई है। मुझ सीने का, सीने से मुराद है सीना, गुबार हो गया बोझ, यानी मेरे सीने का बोझ। अब यहाँ मुराद है दिल का बोझ, क्योंकि दिल सीने में होता है। मुझ सीने का गुबार, गुबार हो गया बोझ, परेशानी। तो ए वली अब उस परीरों की मुझ सीने का गुबार खोती है। वली इस शेर में क्या कहते हैं, वली इस शेर में कहते हैं कि अपने परी जैसी खूबसूरत महबूब को देखकर मेरे सीने का गुबार,
یعنی میرے دل کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے، میں اپنے پریر و محبوب کو دیکھ کر بہت خوش ہوتا ہوں۔ تو عزیز طالبات، یہ میں نے آسان سے لفظوں میں اس غزل کی تشریح یہاں بیان کی ہے۔ واٹس ایپ گروپ پہ بھی میں نے یہ نوٹ ڈالا ہوا ہے، آپ وہاں دیکھ کر اس کو نوٹ کیجئے اور ایگزام کے لیے اس کو پریپیئر کیجئے۔ کافی آسان نظم ہے اور اس کے معنی بھی آسان ہے۔ میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ شاعری میں آپ کے لیے زیادہ ضروری ہے کہ آپ کو زیادہ سے زیادہ الفاظ کے معنی پتہ ہوں، تو انشاءاللہ آپ کو ضرور سمجھ آ جائے گا۔ باقی وسلام۔